नमस्कार सेंट शोल्डर टाइम्स तो मैं हाँ कोमल त्याजसी पहुंच चुकी हूँ सेंट शोल्डर कॉलेज कोएड जलंधर में। आज इतने बच्चों वालों फेयरवेल पार्टी सैलीब्रेट की जा रही है और आज बहुत अच्छी अच्छी परफॉर्मेंस हो गया बच्चों के नाल कुछ करा खास गल और मैंने लगता है कि फेयरवेल पार्टी है बहुत ही यादगार जाएगी और बहुत ही वधिया बनेगी। तो अज टीचर साहबान भी बहुत सारे खुश ने पर कि ना कि कुछ हल्का जहा दुख जहा भी नज़र आ रहा है। आओ देखते हैं सब तो पहला खास आई दी है फेयरवेल पार्टी।
स्नेहा। मैम सामने देखिए प्लीज। प्रिंसिपल मैम, टीचर्स एंड माय फ्रेंड्स एंड ऑफ कोर्स डैशिंग एंड गॉर्जियस लुकिंग गेस्ट फॉर द डे माय डियर सीनियर्स। स्पीकिंग ऑन दिस बिहाफ ऑफ ओकेजन ऑन behalf of BA class second year is indeed a grateful opportunity. This time is not only tough for the seniors who will be discontinuing from their daily routine of coming to the college, but also a sad moment for us. As well that we are getting separated from our seniors. But at the time, we are very happy because who have successfully completed their graduation journey and they're going to enjoy their next life. Now I would like to dedicate a small poem to my seniors. This time has come to say goodbye. This time has come to say goodbye. We don't know it's all happening why. We don't know it's all happening why. From the core of our heart, separation we hate, but the situation is such the time that we resign to the fate. The time that we spent we can't forget. The time that we spent we can't forget. It's looked yesterday. Only we had met. May all your dreams turn into real to all of us. You remain idle. Far, far away, we
seniors, you have been our seniors are my mentor. Every time they guided us not only about studies but also about career as well as also about life. Our seniors, my dear seniors, today you are taking off from the graduation life and entering a new world where you will face many kinds of situations and problems. Prove yourself, there is no doubt in your success, but be humble and down to earth person. In the end, I have some inspiring lines for you. Life as if you were to die tomorrow. Life as if you were to die tomorrow. Learn as if you were to lie forever. Learn as if you were to lie forever. We all you wish a happy life with great accomplishments. We all the happy life and with great accomplishments. Thank you so much. Good afternoon, everyone. क्या उस गली में कभी तेरा जाना हुआ है जहां से ज़माने गुज़रे ज़माना हुआ कदे ता तू आवे गावे I'm not even
नहीं लगा। अज के साडे फेयरवेल पार्टी के मौके पर विराजमान साडे कॉलेज के डायरेक्टर मैम, प्रिंसिपल मैम, वाइस प्रिंसिपल मैम, स्टाफ मैंबर का मैं नीलम पंजाबी विभाग वालों ते मैं हरजीत जीएमसी डिपार्टमेंट वालों आप सब का स्वागत करते हैं। आओ हूँ प्रोग्राम को अगे बढ़ाते हुए गेम्स की शुरुआत करते हाँ। फाइनल ईयर नू रिक्वेस्ट है बी ए बी कॉम बी सी ए नू रिक्वेस्ट है कि वो गेम खेलने लिए स्टेज पे आ जाए। फाइनल ईयर Thank you.
ब्लू शर्ट वो हेलो हीरो Good afternoon, everyone. My name is Ashika, and I am from BCom 13. Good afternoon, everyone. First of all, thanks for giving me opportunity to introduce myself. I am Chahar from BCom 13. Good afternoon, everyone. I am Anjali Vishwan from BCom 13. Good afternoon, all. सत श्रीकाल सारिआं नूं मेरा नाम प्रभजोत कौर है ते मैं फाइनल बीकॉम फाइनल ईयर दी विद्यार्थी हाँ गुड आफ्टरनून डायरेक्टर मैम वाइस प्रिंसिपल मैम प्रिंसिपल मैम ऑल टीचर्स एंड माय फ्रेंड्स आई एम लोकल फ्रॉम बीए फाइनल ईयर गुड आफ्टरनून एवरीवन थैंक यू फॉर ऑल गिविंग मी चांस टू इंट्रोड्यूस माय सेल्फ माय नेम इज अमृता आई एम स्टूडेंट बीकॉम फाइनल ईयर थैंक यू गुड आफ्टरनून एवरीवन माय नेम इज नवनीत आई एम फ्रॉम बीए फाइनल ईयर सत श्री अकाल जी सारे मेरा नाम सनी ते बी ए लास्ट ईयर का स्टूडेंट है जी मैं थैंक यू गुड आफ्टरनून एवरीवन माय नेम इज पार्थ फाइनल ईयर गुड आफ्टरनून एवरीवन माय नेम इज सैम चावला आई एम फ्रॉम बी ए थर्ड ईयर गुड आफ्टरनून एवरीवन माय नेम इज नितेश पॉल आई एम फ्रॉम बी कॉम थर्ड ईयर थैंक यू Good afternoon, everyone. My name is Rohit, and I'm from final year BCom. Good afternoon to all of you. My name is Kanish, and I am from class BCom 5. At a significant stage of our life, we are here to say goodbye. The time of say goodbye are usually one of the most saddening part, but on the flip side, it marks the time to look back and appreciate the journey of we got it. Our mentors. It is time to acknowledge that. In our life, shaping our thoughts and mindsets. No amount of thanking would entirely encompass the level of gratitude and respect we have for you. Being under your supervision has been set up an amazing experience. Thank you for your mentorship. The institution, I would like to extend my gratitude to the whole organization and all faculty. You have provided us with the best resources and opportunities to grow as individuals. I would offer my heartfelt thanks to all officials at different levels for all aid and guidance as we say goodbye. This college has provided me with memories and I will never forget them. Now it is time to say our final goodbyes. Let us cherish this moment, look back with smiles and start the new chapter with new vigor. Good luck to all and have a bright future. Thank you.
मेरे बहुत प्यारे प्यारे विद्यार्थी फाइनल के जो आज ग्लो कर रहे हैं, सेकेंड ईयर के जो उनको पार्टी दे रहे हैं और सोच रहे हैं नेक्स्ट ईयर हमें ऐसी पार्टी मिलेगी, प्रिंसिपल मैम, वाइस प्रिंसिपल मैम और जो इस पार्टी के इंचार्ज हैं वो फैकल्टी मेंबर्स एंड जो मीडिया वाले लोग आए हुए हैं और पीछे जो हमारे आपको हेल्प कर रहे हैं इस पर जो माइक वगैरह है, चाहे वो लाइट नहीं है पर थैंक यू, तो वो तो है ही है ना, वो हैं तो है ना वहाँ पे, जिन्होंने इतना आपको नचाया आज, सब उनके बातों पे नाचते हैं। जैसे वो म्यूज़िक ऊंचा करेंगे आपकी ज़्यादा ऊंचा हो जाएगा, जैसे वो म्यूज़िक नीचा करेंगे आप रुक जाओगे, इतनी ज़्यादा हमारी डिपेंडेंस बनी हुई है। मैंने आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेना, विशेष तो मैं हमेशा ही देती रहती हूँ, क्योंकि जो टीचर होता है, प्रिंसिपल होता है, अध्यापक होता है, जो आपका कोई भी मेंटोर होता है, वो आपको हमेशा ही विशेष देता है, वो हमेशा ही हम विश करते हैं हमारे बच्चे बहुत आगे बढ़े, हमारे बच्चे खूब तरक्की करें। और आपके लिए तो ये भी है कि आपने एक सपान जो है, जैसे आपने एक बीए कर लिया, ग्रेजुएशन कर लिया, बीकॉम बीसीए कर लिया, अब आप आगे क्या करना है, आगे आपने ज़िंदगी में कैसा सोचना है, किधर की तरफ जाना है, ये आपके कई रास्ते खुले हैं। तो एक बात, जैसे बड़ों की आदत होती है वो एडवाइस ही करते रहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता वो एडवाइस चाहे आज याद ना अच्छी ना लगे, कुछ सालों के बाद ज़रूर याद आता है कि ये बात कही थी और अच्छा हो गया। तो उसमें एक बात मैं ज़रूर कहूँगी, अपनी एजुकेशन को आगे कैरी करना, ये एजुकेशन बीए तक मत रखना, अनलेस एंड अंटिल यू हैव ए फैमिली बिजनेस जो बहुत फ्लरिशिंग है और आप उसमें जाना चाहते हो, या आपका कोई बहुत बड़ा एग्रीकल्चर सेटअप है जो आप करना चाहते हो, लेकिन अपनी एजुकेशन को यहाँ पे स्टॉप नहीं लगाना है। चाहे आप काम करके पढ़ो, चाहे आप नौकरी में पढ़ो, चाहे कोई जॉब लेके पढ़ो, चाहे जैसे भी आपको सूट करता है, जैसे भी आपका मन मानता है वो सब करो और अपनी एजुकेशन को आगे लेके जाओ, क्योंकि ये एजुकेशन ही है जो हर एक सवाल का जवाब है। आपके जजेस साहबान जब वो कर रहे थे यहाँ पे, मेरे को तो सारे ही फर्स्ट लगते हैं, मेरे को सारे ही अच्छे लगते हैं, मेरी तरफ से सारे ही टॉप हैं, लेकिन जब वो क्वेश्चन पूछ रहे थे तो उनमें से काफ़ी जो सवाल थे उसका जवाब ही एक था, चाहे वो नशा है, एजुकेशन, एजुकेशन अवेकनिंग, एजुकेशन मीन्स अवेकनिंग, अगर आप एजुकेशन ले रहे हो, अवेकन हो रहे हो, तो आप नशा करोगे ही नहीं, क्योंकि आपको उसका माइनस पॉइंट प्लस पॉइंट पता चल जाएंगे। फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, उतनी डिपेंडेंस करोगे, वो पंजाबी का वो पूछ रहे थे, पर उसका ये था कि पंजाबी लैंग्वेज को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कैसे लेके आना है, ताकि वर्ल्ड लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर भी अगर हम पंजाबी में कुछ टाइप करें तो वो हमारा मैसेज चला जाए, ठीक है। इसी तरह और जितने भी उनके, अगर वो इलेक्शन के बारे में सवाल था, या वो सुंदरता के बारे में सवाल था, या वो आपके कॉलेज के, वो लड़की क्या ऑडिटोरियम बोल के गई, थैंक यू वेरी मच, वो बहुत ठीक है, ऑडिटोरियम होना चाहिए, और उसने कहा सुंदरता मन की होती है, जितने भी सवाल थे उसमें एजुकेशन था। आई हैपन टू बी इन सीएमसी विद सम प्रॉब्लम्स एंड उसमें एक डॉक्टर थी, वो सारी की सारी इधर से ना उनका फेस बर्न्ड था, जले हुए थे सारे, तो वो कद भी बड़ा छोटा सा था, तो अगर आप उनको ऑर्डिनरी देखो आपको लगेगा कि ये तो बड़ी सुंदर, अगर फिजिकल देखो तो नहीं है,
लेकिन वो इतनी अच्छी डॉक्टर थी और इतने प्यार से बोलती थी और पेशेंट उसके पास जाके इतना रिलीफ फील करता था, तो मेरे को लगता है उस टाइम उसको लगता होगा कि इससे सुंदर व्यक्ति कोई है ही नहीं। सुंदरता हमेशा आपके कर्मों और मन से होती है और किसी चीज़ से नहीं होती। जो सुंदर व्यक्ति होता है, थैंक यू, जो सुंदर होता है ना, वो देखने में एक बार आप इम्प्रेस हो जाते हो उससे। जो सुंदर व्यक्ति होते हैं उससे एक बार तो बहुत इम्प्रेस होते हो, बड़ी पर्सनैलिटी है, बड़ा सुंदर है, लेकिन उसके बाद उसका व्यवहार, उसका मन, उसका बिहेवियर, वो सब उसकी सुंदरता को प्लस करते हैं। तो और कुछ ज़्यादा ना कहते हुए बहुत बहुत थैंक्स सेकेंड ईयर का और जिन्होंने ये अरेंज किया है, और जजेस का काम अभी रहता है। मैंने सोचा था मैं चली जाऊंगी थोड़ा सा करा के, लेकिन मेरा मन नहीं हुआ, मैंने कहा बच्चे हैं, लास्ट टाइम कर रहे हैं तो मुझे रुकना चाहिए। और आगे जहां भी आप जाओ पढ़ाई करो, और कोई कहे कि ये सेंट सोल्जर के बच्चे हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, मुझे ये अच्छा लगेगा कि आपने तरक्की की है। बहुत से बच्चे बाद में मिलने आते हैं, वो कहते हैं मैडम हम आजकल यहाँ हैं, आजकल यहाँ हैं, आप बिल्कुल मानो हमें बहुत खुशी होती है। मेरे को तो बहुत पुराने बच्चे मिलते हैं, कहीं बहुत ही पुराने हैं वो। अब एक बहुत लड़की मुझे मिली, उसके 2-3 बच्चे, उसके बच्चे की शादी थी, कहती उनके जो दूसरे तरफ से उधर से हम गए हुए थे, तो वो मेरे पास आई, कहती मैम मैं आपकी स्टूडेंट हूँ, मेरे बेटे की शादी है। सो इट इज़ ऑलवेज प्लेजर, ऑलवेज ए प्लेजर टू मीट आर स्टूडेंट्स, क्योंकि हमें अपने बच्चे लगते हो आप, लगते नहीं हो आप हो। तो आप सबको मेरी बहुत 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 शुभकामनाएं, आप जहां जाओ तरक्की करो, कुछ भी बनो तरक्की करो, और सबसे बड़ी बात आप अच्छे इंसान बनो, इससे ज़्यादा मुझे कोई खुशी की बात नहीं है। मैं आपको बहुत सारी बधाइयां और बहुत सारी विशेस देते हुए और आप सबका थैंक्स करते हुए अपनी वाणी को विराम देती हूँ, और जो बाकी का आपका कार्यक्रम है उसको देख के फिर हम नीचे जाएंगे। थैंक यू सो मच। नाउ इट्स अ टाइम फॉर मिस्टर फेयरवेल एंड मिस फेयरवेल।